नोटबुक में करनी है। लुक एट द पिक्चर एंड कंप्लीट द सेंटेंसेस। पिक्चर को देख के कंप्लीट करना है सेंटेंसेस को। द गर्ल हैज़ अ हैट, HAT, हैट। फोर्थ, द मैन, सॉरी सेकंड, द मैन हैज़ अ, मैन के पास क्या है? CAT, कैट, CAT, कैट। द बॉय हैज़ अ, बॉय के हाथ में क्या है? बॉल, BALL, बॉल। फोर्थ, आई हैव अ, बॉय के हाथ में क्या है? BAT, बैट। So student, your today's lesson is ending here. Thank you.